हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू एडुसेट क्लासेस। टुडे आई विल शो यू द मैप ऑफ अफगानिस्तान एंड आल्सो ऑल द इम्पॉर्टेंट लोकेशंस ऑफ अफगानिस्तान। सो फर्स्ट, इफ वी लुक एट द ज्योग्राफिकल लोकेशन, देन अफगानिस्तान इज़ अ लैंडलॉक्ड कंट्री विच शेयर्स बॉर्डर विथ ईरान इज इन वेस्ट, तुर्कमेनिस्तान, यूजबिकिस्तान एंड तजाकिस्तान इज इन नॉर्थ, चाइना इज इन नॉर्थ ईस्ट, इंडिया इज इन ईस्ट, then Pakistan is in the southeast and south. So seven countries shares border. These are Iran, Turkmenistan, Uzbekistan, Tajikistan, China, India and Pakistan. China connects Afghanistan through a narrow passage or narrow pass, that is the Waghzir pass, which is the easternmost part of the Wakhan corridor. Afghanistan is a region of transition between the Central Asia, this is Central Asia, and South Asia. Okay, because most of the South Asian countries consider Afghanistan as a gateway towards South Asia, and similarly the South Asian countries also considers Afghanistan as a gateway towards Central Asia. Okay, and so it is a transition zone between the Central Asia and South Asia. Kabul is the capital of Afghanistan, and please remember this sequence of Turkmenistan, TUT, Turkmenistan, Uzbekistan and Tajikistan, because if they ask in the exam which of the following countries shares border with China, one of the option is Turkmenistan, then you can easily eliminate it, that Turkmenistan do not shares border with China. It is a Tajikistan which shares border with China. Okay, India shares border with Afghanistan through Pakistan occupied Kashmir. So officially India shares border with the Afghanistan, but as you can see in this map, this is Jammu and Kashmir, and India administer on this part only. This is Pakistan occupied Kashmir, which is captured by Pakistan, and Pakistan administer this Pakistan occupied Kashmir. Okay, India itte part pe ab administer karta hai. Okay, but ye Pakistan occupied Kashmir wala jo part hai, which shares border with Afghanistan. So officially India shares border with Afghanistan because POK is a part of India, not Pakistan. It was captured by Pakistan. Okay, so and this is Aksai Chin, which is under the control of China. This is Siachen Glacier, जो इंडिया का ही पार्ट है, and this is Saksham Valley, okay, and this is Ladakh. So next step we talk about the physical map of, if we see the physical map of Afghanistan, then this is a Hindu Kush mountain, which is the most dominated mountain of Afghanistan, and this is a Registan desert, this is a desert of Afghanistan, this is a arid region. Okay, and then Kabul is a capital. There are many rivers which originates from Afghanistan, but they flow in the other countries. That's why Afghanistan faces the problem of water scarcity, a water shortage. Here it is Farah River, then Harirud River, then Helmand River, then Kabul River is a tributary of Indus River. Okay, so these are the important rivers of Afghanistan. And if we talk about the important cities or provinces, then this is Jaranj province, which is in the border of Iran, then Herat province, then this is Mazar-e Sharif, then this is Kabul, and then this is Kandahar. These are the important locations of Afghanistan, and this is a Bamiyan.
बामियन जो था दैट इज़ अ कल्चरल सिटी एंड यहाँ पे बुद्धिस्ट स्टैचूज मिले थे मेनली, बट आफ्टर द अराइवल ऑफ तालिबान इनका जो बामियन कल्चर था दैट वॉज डिस्ट्रॉयड एंड अनरेस्ट वॉज स्टार्टेड इन दी इन दिस अफगानिस्तान रीजन इन दिस रीजन. ओके अगर हम अफगानिस्तान में देखें तो अफगानिस्तान इज रिच इन मिनरल्स. यहाँ पे मिनरल्स बहुत पाए जाते हैं बट यहाँ पे एक्सप्लोरेशन नहीं हुआ है. तो एक्सप्लोरेशन नहीं होने के कारण मेन रीज़न ऑफ एक्सप्लोरेशन वहाँ पे नहीं हुआ है उसका मेन रीज़न ये है कि बिकॉज ऑफ इट्स माउंटेनियस रीजन. एक तो माउंटेन्स है और सेकेंडली अनरेस्ट वहाँ पे होता है. अदरवाइज़ वहाँ पे यूरेनियम हो गया, देन लिथियम हो गया, आयरन और सम रेयर अर्थ मेटल्स दे आर फाउंड इन द अफगानिस्तान. और इसके अलावा अफगानिस्तान इज टॉप प्रोड्यूसर ऑफ ओपियम. इट इज़ अ पार्ट ऑफ द ग्लोबल सॉरी गोल्डन इट इज़ अ पार्ट ऑफ द गोल्डन क्रिसेंट. ओके गोल्डन क्रिसेंट में तीन कंट्रीज आती हैं. दीज आर ये इस तरीके से बनता है. ओके तो यहाँ पे ये अफगानिस्तान है, ये पाकिस्तान है और देन यहाँ पे जो ईरान है, ये तीनों कंट्रीज मिलके गोल्डन क्रिसेंट बनाती हैं. और अफगानिस्तान जो है ये ओपियम और यहाँ से मेनली इलीगल ड्रग ट्रैफिकिंग होती है, ट्रेड होता है ओपियम का. सो दैट्स वाई ओपियम ट्रैफिकिंग के लिए और गोल्डन क्रिसेंट में भी अफगानिस्तान आता है. नेक्स्ट इफ़ वी टॉक अबाउट द प्रोजेक्ट जो इंडिया ने अफगानिस्तान में डेवलप किए हैं और अभी कर रहा है, वो सारे प्रोजेक्ट की हम बात करेंगे. तो इंडिया जो है, इंडिया प्लेस्ड असिस्टेंस टू अफगानिस्तान स्टैंड एट $3.1 बिलियन सिंस नवंबर 2001. तो इंडिया ने बहुत सारा इन्वेस्टमेंट किया है, मेनली अगर हम इंफ्रास्ट्रक्चरल प्रोजेक्ट्स का देखें तो इंडिया ने अफगानिस्तान में, हियर यू कैन सी कि दिस इज़ जारंज और दिस इज़ देलाराम. सो दिस इज़ द हाईवे. ये जो हाईवे है दैट वॉज कंस्ट्रक्टेड बाई इंडिया. सो एज आई हैव टोल्ड As I have told you in my previous video in which I have discussed the map of Iran, कि इंडिया जो है जवाहर पोर्ट डेवलप कर रहा है. ये इंडिया का कांडला पोर्ट है जो गुजरात में, उससे जवाहर पोर्ट इंडिया डेवलप कर रहा है एक सी रूट के थ्रू. ओके देन वहाँ से जवाहर पोर्ट से 2016 में इंडिया अफगानिस्तान एंड ईरान के जो प्राइम मिनिस्टर्स हैं उनके बीच में मीटिंग हुई थी और उन्होंने एक एग्रीमेंट साइन किया था, ट्रायलेटरल ट्रांसपोर्ट एंड ट्रांजिट कॉरिडोर. ओके एग्रीमेंट वी कैन से सो ट्रायलेटरल ट्रांसपोर्ट एंड ट्रांजिट एग्रीमेंट साइन किया गया था जिसमें इंडिया ने बोला था कि जवाहर पोर्ट से लेके जहेदान एक प्रोविंस, एक रीजन सिटी है वहाँ पे ईरान में, वहाँ तक का हम रेल रूट डेवलप करेंगे. तो चबाहर टू जहेदान रेल रूट रहेगा जिसको अभी रिसेंटली ईरान ने ड्रॉप कर लिया. ईरान ने बोला अभी हम डेवलप करेंगे, इंडिया को ड्रॉप कर दिया इस प्रोजेक्ट से बिकॉज ऑफ द फंडिंग डिले हो रहा था. ये मेनली रीज़न साइट किया है ईरान ने. ओके सो इसके बाद क्या हुआ कि और इसके बाद जो जाहेदान जो ईरान का है उससे जारंज टू देलाराम ये जो था ये रोड प्रोजेक्ट था, हाईवे प्रोजेक्ट था. सो ये मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट था, सी रेलवे एंड रोड का. ओके मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट है जो इंडिया ने अभी डेवलप करने का बोल रहा था बट अब ईरान खुद ही डेवलप करेगा और ये जारंज टू देलाराम इंडिया ने डेवलप किया है. इससे क्या होगा कि इंडिया को सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ में एक्सेस मिलेगी और इंडिया कैन बाईपास पाकिस्तान. ओके तो एक ये प्रोजेक्ट हो गया. सेकेंड इंडिया क्या कर रहा है, इंडिया एक ट्रांजिशन लाइन सेटअप कर रहा है, ये पुले कुमरी रीजन में इंडिया ट्रांजिशन लाइन फ्रॉम पुले कुमरी टू काबुल तक ये ट्रांजिशन लाइन डेवलप कर रहा है. देन हरिरुद रिवर आई हैव टोल्ड यू हरिरुद रिवर पर इंडिया ने एक सलमा डैम पावर प्रोजेक्ट को जो हैरात प्रोविंस में है वो डेवलप किया है, सलमा डैम. ओके दिस इज सलमा डैम. देन अफगानिस्तान, इंडिया ने अफगानिस्तान पार्लियामेंट को
कंस्ट्रक्शन का काम लिया था। देन इंडिया ने इंदिरा गांधी इंस्टीट्यूट ऑफ चाइल्ड एंड हेल्थ एंड हबीबिया स्कूल बोथ इन काबुल में, वो हबीबिया स्कूल और इंदिरा गांधी इंस्टीट्यूट ऑफ चाइल्ड एंड हेल्थ भी डेवलप कर रहा है। सो और अपार्ट फ्रॉम दैट एक सब स्टेशन एट चिमटाला में डेवलप कर रहा है। सो दीज आर द प्रोजेक्ट, इंफ्रास्ट्रक्चरल प्रोजेक्ट जिसमें इंडिया ने इन्वेस्टमेंट किया है। अब रिसेंटली एक न्यूज़ में था कि कुछ महीने पहले यूएस और तालिबान के बीच में एक पीस डील साइन की गई थी। पीस डील ओके, ये मार्च 2020 में साइन की गई थी पीस डील। इसका मेन पर्पस क्या था? टू ब्रिंग पीस इन अफगानिस्तान। तो इस वजह से यूएस और तालिबान के बीच में एक पीस डील साइन की गई थी। इस पीस डील में क्या हुआ था, यूएस ने मेन इस पीस डील में था कि यूएस ने अपने ट्रूप्स को विड्रॉल की बात की थी कि हम अपने जो 8,500 कुछ उनके ट्रूप्स हैं अफगानिस्तान में, उनको हम विद इन 14 मंथ्स में हम विड्रॉ कर लेंगे। ओके, एक ये बोला था। और इसके अलावा तालिबान ने कमिटमेंट किया था कि हम जो यूएस सिक्योरिटी है और जो उसके अलाइज हैं उसको हम थ्रेटन नहीं करेंगे। इसके अलावा इन्होंने बोला था कि यूएस ने बोला था कि जो यूएन और यूएस ने तालिबान के लीडर्स के ऊपर सेंक्शन लगा के रखा है हम उसको रिमूव करेंगे। एंड जो प्रिजनर्स तालिबान के जो 5,000 प्रिजनर्स जो हैं फाइटर्स हैं जेल में, उनको रिलीज़ किया जाएगा अफगानिस्तान के द्वारा, और अफगानिस्तान के वो जो 1,000 अफगान आर्मी नेशनल्स हैं उनको रिलीज़ करेगा तालिबान। सो ये मेनली पीस डील में ये सब बातें हुई थी। बट ये पीस डील में इवन प्रिजनर्स को रिलीज़ भी किया गया, उसमें प्रोग्रेस भी हुई है, बट स्टिल वायलेंस वहाँ पे कंटिन्यूसली अफगानिस्तान में चल रहा है। तो मेन चैलेंजेस क्या हैं? मेन चैलेंजेस ये है कि जब यूएस और तालिबान ने पीस डील साइन की तो दे हैव नॉट इन्वॉल्व अफगानिस्तान। आप अफगानिस्तान से रिलेटेड मैटर पे पीस डील साइन कर रहे हो बट आप अफगानिस्तान को इन्वॉल्व नहीं कर रहे हो, तो दैट वॉज अ मेजर चैलेंज। ओके, एंड देन अफगानिस्तान का बोलना ये था कि आपके जो प्रिजनर्स को रिलीफ किया गया है, बट उनका था कि ये ना देर आर द 400 तालिबानी प्रिजनर्स ऐसे हैं जिन्होंने कुछ बहुत ही सीरियस क्राइम किया है। ओके, तो उनको रिलीज़ करना, उनके लॉ के अकॉर्डिंग वो उनको रिलीज़ नहीं कर सकते हैं, तो हम उस पर बातचीत कर रहे हैं। सो देयर वाज अ प्रॉब्लम विद द प्रिजनर्स स्वैप। ओके, कि जो हम आपके प्रिजनर्स को रिलीज़ करें, हम तालिबानी इसको रिलीज़ करेंगे प्रिजनर्स को, और अफगानिस्तान वाले बोल रहे थे, सॉरी तालिबान वाले बोल रहे थे कि हम अफगान प्रिजनर्स को रिलीज़ करेंगे, तो उसमें भी प्रॉब्लम आ रही है। अनदर इशू वॉज कि यूएस ने बोला कि हम अपनी जो फोर्सेस है उसको हम ट्रूप्स को विड्रॉ कर लेंगे, तो देट वॉज सडन विड्रॉल ऑफ यूएस में सेट अ स्टेज फॉर नेक्स्ट राउंड ऑफ सिविल वॉर हो सकता है। वहाँ पर एकदम से आप अपने ट्रूप्स को विड्रॉ कर लेंगे तो अभी तक इतने सालों से वो जो उनका एरिया तालिबान वहाँ पे एकदम से पावर में आ सकता है। बिकॉज अभी अगर रीसेंट एनालिसिस मिलिट्री एनालिसिस देखें तो उनके हिसाब से अप्रॉक्स 61% एरिया पे तालिबान समहाउ कंट्रोल कर चुका है। तो 61% एरिया पे तालिबान कुछ एरिया पे कंट्रोल कर चुका है, और तालिबान का जो प्रेजेंस है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है वहाँ पे। तो दैट वॉज द मेजर इशू। अब अनदर रीज़न है कि यूएस ने तो बोल दिया कि जो इश्यूज़ हैं उसको इंटर अफगान डायलॉग के थ्रू सॉल्व किया जाएगा। अब इंटर अफगान डायलॉग के थ्रू आप कैसे, इंटर अफगान डायलॉग के थ्रू, अब आपने अभी जो पीस डील साइन की है उसमें तो आपने अफगानिस्तान को इंक्लूड ही नहीं किया था। अब जो तालिबान ऑफिशियल्स और उनके लीडर्स हैं वो बोलते हैं कि भैया हमने तो यूएस के साथ पीस डील साइन करी थी, और हमने तो ये बोला था कि यूएस के जो मिलिट्री पर्सनल्स हैं और जो यूएस फोर्स है, यूएस को बोला था कि हम उसको थ्रेटन नहीं करेंगे, उसकी सिक्योरिटी को, उसके अलाइज को थ्रेटन नहीं करेंगे, बट हमने ये तो नहीं बोला था कि हम अफगानिस्तान को थ्रेटन नहीं करेंगे। तो दैट वाज द इशू। और वहाँ पे अभी जो डिस्प्यूट चलते हैं वहाँ पे अशरफ गानी वहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं और अब्दुल्ला दो पार्टीज़ के बीच में मेनली कॉम्पिटिशन चलता है, एक गानी और एक अब्दुल्ला। तो दोनों ही के बीच में क्या होता है कि अब ऑलरेडी तालिबान के जो लीडर हैं वो ऑलरेडी फ्रेगमेंटेड है, वो उनके बीच में ऑलरेडी डिवाइड है। अब यहाँ पे अगर अशरफ गानी अगर कोई ऐसा पॉलिसी लेके आते हैं जो तालिबान को, मतलब तालिबान वगैरह बोल सकते हैं ना कि ये हम इस पॉलिसी को नहीं मान रहे,
आप कौन टाइप के हो सकता है कि आप कौन होते हो, हम यहाँ पे रूल करेंगे, इस तरीके का कुछ भी हो सकता है। तो दैट वॉज द इशू मेन, ये सारे इशू थे। अब नेक्स्ट है कि इंडिया के ऊपर इसका क्या इम्पैक्ट पड़ेगा। इंडिया व्हाट वुड बी द इफ द तालिबान विल कम इन टू पावर, देन व्हाट इज़ द इम्पैक्ट ऑन इंडिया। सो इंडिया के ऊपर इम्पैक्ट ये है कि अगर हम देखें तो हमारे तालिबान के साथ रिलेशन अच्छे नहीं है। 1980s के टाइम पे अफगानिस्तान में अफगान रूल कर रहे थे, अफगानिस्तान गवर्नमेंट रूल कर रही थी, तब इंडिया और अफगानिस्तान के रिलेशन अच्छे थे। बट जब 1990s में तालिबान पावर में आया तो इंडिया के रिलेशन अफगानिस्तान के साथ वीकन हो गए थे। ओके एंड देन 1990s में अगर आपको याद हो तो हमारा 1999 में हमारा एक प्लेन भी हाईजैक हो गया था जिसमें बोल रहे थे कि तालिबान का हाथ है। तो इस तरीके से हम फिर अगेन 2001 में ये अफगानिस्तान गवर्नमेंट रूल में आई, तो हमारे रिलेशन फिर से बायलेटरल रिलेशन अच्छे होने स्टार्ट हो गए थे। तो अब अगर तालिबान वहाँ पे पावर में आ जाती है तो इंडिया और तालिबान के रिलेशंस पॉजिटिव नहीं हैं, तो तालिबान कमिंग टू पावर विल हार्म द इंडियाज़ इंटरेस्ट। एंड अनदर रीज कि अफगानिस्तान कुड बिकम अ फर्टाइल ग्राउंड फॉर एंटी टेररिस्ट आउटफिट लाइक वहाँ से लश्करे तैयबा, लश्करे मोहम्मद, यहाँ से एंटी टेररिस्ट एक्टिविटीज़ स्टार्ट कर सकते हैं अगर तालिबान रूल में आ गए, क्योंकि इंडिया और तालिबान के रिलेशंस ऑलरेडी अच्छे नहीं हैं। और इंडिया ने ऑलरेडी वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चरल प्रोजेक्ट्स में बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट किया है, और इसके थ्रू इंडिया सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ में एक्सेस करना चाहती है। तो अगर इंडिया स्टेक इन ईरान एंड सेंट्रल एशिया कुड बी इम्पैक्टेड एडवर्सली। ओके सो इसके लिए अब क्या होना चाहिए कि इंडिया को तालिबान, अब फ्यूचर में हो सकता है कि तालिबान पार में आ जाए, कुछ ऐसा हो, तालिबान इंडिया तालिबान अफगानिस्तान मिलके जो भी डिसीजन लेंगे तो उसमें इंडिया को अब ऐसा करना चाहिए कि तालिबान के जो लीडर्स हैं उनसे थोड़ा थोड़ा डिस्कशन करना स्टार्ट कर दे। सो दैट इज़ इट फॉर द डे फ्रेंड्स, आई होप यू लाइक द वीडियो, प्लीज़ टू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। बाय बाय।